happiness and hope in life. I would just like to give you some brief that who includes Mr. Mahesh Bhatt, as in star cast, producer Rajesh Pardesani, lead actor Mr. Avi, Nikhil Ratnaparki, who is actually not available, and Miss Alisha Khan, which is directed by none other than Tariq Khan. So can we please play the trailer? Alisha. And last but not the least, filmmaker who has created and evolved the film industry and will be debuting as an actor for the first time. Please welcome Mr. Mahesh Bhatt with a round of applause. I hope everybody liked the trailer and you guys are excited to watch the film as well, and also Mr. Mahesh Bhatt on the big screen. So before opening the floor for the media for Q&A round, I would like to ask one question to Mahesh sir. Well, yes, you have directed. Yeah. We have seen you directing many films. At the age of 26, I guess you started with Manzile and Saransh, Zakhm, many more. So how was your experience like debuting as an actor for the first time on big screen? Well, I'll get some facts right. I think you picked it from Wikipedia. Don't trust Wikipedia. It doesn't have authentic views. I began at 22. I began my career at the age of 21, 22, but yes, after the first disastrous 10 years, which almost pushed me to the brink, but I did not have that vulnerable gene in me to jump into the abyss of darkness. I somehow roughed it out till Earth happened to me, but well, I don't have an illusion that I'm an actor. I was approached by Tariq one day through Alisha, and he said, look, I want to make a film which deals with a very complex issue, which is suicide and what the scars in the city do to individuals. And because the character deals with an aging Muslim man who has tremendous loneliness, but he becomes a kind of an umbrella for a young Hindu boy who comes to the city looking for some kind of a place in the sun. I thought that was a very interesting role to project, because I think what the country needs the most is to re-emphasize the need for us to wake up to our plural nature, our shared heritage on which this country has been created by the founding fathers. And whenever a filmmaker touches a serious issue like this, which the entertainment industry shies away from, saying that it is too risky, it is too grim, and you have a young filmmaker who dares to back it and then takes unique characters, I think I felt I should support him wholeheartedly. But I told him, jis tarah aap shooting pe janwar ko laate hain aur kaam karate hain, isme agar main acha hoon to aapki credit, bura hoon to aapko. So whatever has happened, whatever I've achieved, he has achieved, and if I have not achieved, throw stone at him. Thank you so much, sir. Really, if Tariq sir drove you for this thing, so definitely film contains with a very good content and some amazing things. So now media, I just open the floor for you. Before we start, okay, I don't think they need my mic. Yeah, before we get into the details of the movie, I think it's today we have happened to be creating this World Suicide Awareness Day. And one of the reasons that I have come here is because of that significance of the day that we are today, on which we're launching this trailer. There's a line there which comes at the end of the trailer, which is the enemy that you're looking for is you. And this is a fact that the earlier we wake up to this reality, jo dushman jisko aap khoj rahe hain, wo koi aur nahi, aap khud hain. Aapko apne aap se khatra hai. Mere zehen mein ek baat goonjti hai, ek dost hamare jisne kaha tha ki shehar mein ghaav mere paas zyada hain, dost kam hain. I have more scars than friends in the city. So I feel
कि यहाँ इट्स ड्रीम सिटी, यहाँ पर बहुत सारे लोग आते हैं अपने सपने लेकर. And I think it pushes you to the edge. But this is an extraordinary city. It has been made by people who did, who came to the brink but did not give up. And somewhere at the end of it all, Tariq has made in this film very clear is that irrespective of the darkness that will come and confront you when you come here, you must believe in one thing, that is that no matter how harsh life is, no matter how bitter things get, don't give up on yourself. Just fight on for one more minute and something miraculous will happen. And I think that's what makes Mumbai City a significant film to back in these times where only entertainment which is being served has found takers. डॉक्टर साहब, मेरा सवाल आपसे है. सबसे पहले तो जो फिल्म का, मतलब जो फिल्म का ट्रेलर था वो लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया, और कहीं ना कहीं एक जो फिल्म आई थी लाइफ इन अ मेट्रो, इससे बहुत ज़्यादा कनेक्ट किया लोगों ने. तो सर, इस आपने भी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया है, तो क्या ये भी मोटिवेशन होगा, मतलब ये जो फिल्म का जो हिस्सा है वो लोगों के लिए मोटिवेशनल होगा, आप मानते हैं? मेरे ख्याल में इस कमरे में जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं वो सब ने स्ट्रगल किया है. तकलीफ दर्द जो है किसी को नहीं बख्शती, सबको अपने अपने हिस्से का दर्द झेलना होता है. पर यहाँ जो भी जहाँ बैठा है, इसने अपनी एक जगह बनाई है, वो स्ट्रगल करके ही पहुँचा. तो ऐसे भी पत नहीं लगे मेरे में कि मैंने कुछ कमाल कर दिया जो बाकियों ने नहीं किया. हाँ, आई फील दैट कि आपने जो कंपेरिजन किया है कि शायद दी ईडियम ऑफ अनुराग बासु मेट्रो वॉज क्लोजर टू दिस मीडियम, बट ये बिल्कुल अलग किस्म का एक नैरेटिव है. हाँ, एक अनसाम्बल स्टारकास्ट है, एक नैरेटिव ऐसा है जहाँ पर मल्टीपल स्टोरीज को एक थीम से बांधा गया है, बट एक नज़रिया जो है वो तारिक का अपना है. एंड आई थिंक वॉट मेक्स तारिक वेरी अनयूजल फिल्म मेकर, इसके उसका एक अपना रंग है. ये लखनऊ से आए हैं, इनका अपना लहजा, इनका एक अपना मिजाज है. जैसे ये गाना जो है जो आपने सुना वो जानलेवा गाना, कल मुझे जुबिन मिल गया था हमारे लॉन्च पे, तो मैंने कहा कि ये कमाल का गाना है, वो जो मैं हूँ दिल है और आवारगी है. आई थिंक इट्स अ दैट्स इन अ वे डिफाइंस द सोल ऑफ द सिटी, कि इतनी बाद में कहीं पर एक मिठास है हम सबके अंदर, जिसकी वजह से समहाउ मेक इट थ्रू द नेक्स्ट मॉर्निंग. तारिक भाई, हाय, ओवर हियर टू योर लेफ्ट. यहाँ पे ऑफ कोर्स बहुत सारे फिल्म मेकर्स होंगे जिसने भट्ट साहब को कोशिश की होगी कि बड़े पर्दे पर आए और एक हल्की सी झलक दिखाएं, बट आपको किस तरह से ये जहन में आ गया कि भट्ट साहब को ये स्पेसिफिक कैरेक्टर करना चाहिए? पड़ गया. ये सही है, ये एकदम हकीकत है, लेकिन मेरे पीछे पड़ने से तो कुछ नहीं होता है. हकीकत ये है कि भट्ट साहब एक आंधी हैं जो ज़र्रे को उड़ा के ले जाते हैं, और मैं वो ज़र्रा हूँ जो भट्ट साहब की आंधी से उड़ा. बस आप सब लोग का सपोर्ट चाहिए, और मेरी कोई वो नहीं है कि मैं भट्ट साहब को राज़ी कर लूँ या कॉन्सेप्ट सुना लूँ, क्योंकि जब मैं बड़ा हुआ था तो इनकी फिल्में देख के बड़ा हुआ था, और कभी सोचा नहीं था कि इनके साथ काम करूँगा. तो ये नामुमकिन सी बात थी जो पूरी हुई, और वो इनकी इनायत है और कुछ नहीं. और इसमें थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन अलीशा जी का भी है. नहीं, बट साहब, ऐसा क्या आपको तारीख में लगा कि आप तैयार हो गए? ऐसा क्या आपको लगता है कि दिल में को, आपके दिल को भा जाता है? जिंदगी के मोड़ पे आपको अचानक एक घटना मिलती है जिस पे आपका दिल जो है कहीं पर आ जाता है, और फिर आपकी उस जिंदगी को तहस नहस करके आपके साथ सालों जुड़ी रहती है. दिल वो क्यों करता है वो जो करता है, ये रहस्य को रहस्य रहने दीजिए, इसका जवाब ढूंढिए मत. इसके उत्तर हम देंगे मगर वो सही नहीं होंगे. आ जाता है कभी, किसी को देख के लगता है कि ये हमारा अपना ही कोई है जो वापस आया है. और कहीं जैसे मैं जो कहता वो कहीं पर इसका शायद कुछ देना मेरा है, बाकी था उधार बोलते हैं हम तो. हालांकि ये पूर्ण जन्म और उसमें नहीं मके की रहते, मगर क्योंकि इससे कहानियाँ कहती हैं कि कहीं पर कुछ इसका मेरे पास था जो मेरे दरवाजे पे वो लेने आया था,
उसका अपना है, मेरे में इतना कुछ है नहीं कि मैं फिर अपने तरफ से दूं, he has taken it out from me. लेकिन कहीं ना कहीं आपको तैयार रहना होगा, बहुत सारे लोग हैं जो आपको पहले से चाहते थे और अब तो आप कर चुके, तो आपको दावा करें सर हमारा भी कीजिए. नहीं साहब, ये काम बड़ा मुश्किल काम है, लाइन याद करनी पड़ती है, मार्क पे आना पड़ता है, कैमरा के पीछे से दादागिरी करना अलग बात है, कैमरा के सामने खड़ा होकर मुस्कुराना बड़ा मुश्किल हो जाता है. तो ये अलग ईडियम है और मैं बिल्कुल, ये कोई फेक ह्यूमिलिटी नहीं है. आई हैव नेवर डिल्यूडेड माई सेल्फ के आई एम एन एक्टर, रिमोटली एन एक्टर. इसलिए मैं कहता हूँ, जिस तरह ये किसी जानवर को जाते हैं उसे परफॉर्म कराते हैं तो क्रेडिट स्टंटमैन को जाता है या डायरेक्टर को जाता है, उसी तरह अगर मेरा काम किसी को जरा भी ठीक लगता है तो क्रेडिट इसकी है, बुरा लगता है तो मेरे को मत देखिएगा, हमने कभी दावा किया ही नहीं. सर आप बहुत अनुभवी हैं, तारिक पहला शायद एक्शन है, क्या चीज आपको अच्छी लगी आजकल, हालांकि युवा जो है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जो यंग जस्टर है, तो तारिक में आपको क्या ऐसा लगा डायरेक्शन के? जुर्रत, ऑडेसिटी एक अदा है इसकी अंदर. क्या होता नहीं तो लोग घर से निकलने से पहले चाहते हैं कि वो कामयाब हो जाएं. ये गिरने पड़ने वाला खेल है और ये रास्ता इसने कठिन चुना है, मगर इसके पीछे एक प्रोड्यूसर साहब जो थे हमारे, वो थे और उनका बहुत बड़ा एक कॉन्ट्रीब्यूशन है, क्योंकि हमने बहुत सारी फिल्में बनाई है और जब प्रोड्यूसर जो है आपके ऊपर से पेज छोड़ देता है तो बड़ा मुश्किल हो जाता है. मगर मुझे एक बात जो किसी प्ले मेकर में जो भाती है वो है कि अपने शर्तों पे अपनी समझी हुई ज़िंदगी को कहानी में परोस के पेश करना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी एक अदा है जिसकी वजह से फिल्म मेकर जो है एक मुकाम पे पहुंचते हैं और वो गुण इसके अंदर है. भट सर टू योर लेफ्ट, ओवर हियर टू योर लेफ्ट, या विदिता फ्रॉम वाइकिंग्स. माय क्वेश्चन इज, देयर इज लॉट ऑफ डिप्रेशन इन द इंडस्ट्री आल्सो. Actors are compelled to suicide because of lot of struggles and all. They feel like, you know, lot of struggle and all. So what message would you like to give to the actors, young generations who suicide for that? It's a mental illness. Jis tarah jismani bimari hoti hai, dimagi bimari bhi biologically treat ki jati hai. Jaise aapko diabetes ho jaye to aapko insulin ki shot lene padte hain, usi tarah if you are prone towards depression, then if you are clinically a depressed person, you need to consult a doctor who can treat you through medication. Mental awareness hamare mulk ki tarazdi ye hai ki humne itne bade mulk mein ye awareness ko jagaya hi nahi. Log aaj bhi isse waqif nahi hai ki jo aapke gharon mein, न जाने कितने घर ऐसे जहाँ पर आपका कोई अपना डिप्रेशन का शिकार है. माई डॉटर शाहीन, आलिया की जो बड़ी बहन है, पूजा की छोटी बहन, शी एट द एज ऑफ 16 डिस्कवर्ड फाइनली दैट शी इज सफरिंग फ्रॉम व्हाट इज कॉल्ड क्लिनिकल डिप्रेशन. उसका अक्टूबर में एक अपना एक मेमोर आने वाला है जहाँ पर उसने डिप्रेशन के बारे में लिखा है, जिस दौर से वो गुजरी, जिस तकलीफ से गुजरी है. शी ऑल्सो केम टू अ पॉइंट ऑफ कंसिडरिंग सुसाइड एट द एज ऑफ 12-13. तो ये मेरे घर की सच्चाई है, कोई दूसरों की घरों की बात नहीं कर रहा हूं मैं. और हमने इंडस्ट्री में देखे हैं, हमारे घर में के पीछे जो है हमारी अपनी एक बच्ची एक्ट्रेस थी, उसने जान दे दी थी ना. तो हमारे दरवाजे पे आई थी एक दिन काम मांगने, मगर वो हम काम नहीं कर पाए, हमारी पिक्चर नहीं भरी. मगर वो जब जो मदर थी हमारी दोस्त, तो हमको मंजर याद है ना कि हम गए थे उस घर में, जब कोई नहीं आया था और वो माँ बैठी थी ड्राइंग रूम में और हमने वो जिस्म देखा बच्ची का जो एक्ट्रेस बनने आई थी और फिर मरी भी मैंने देखा उसको. ये शहर के ये रूप भी हमने देखे हैं, हमने मैरियट की पार्टीज भी देखी, हमने ये रूप भी देखा है, धूप भी देखी है, छाव भी देखी है. वो रंग जो है उस गहरे गाढ़े रंग को कहीं पर तारीख ने जुर्रत करके छुआ है, इसलिए मुझे लगा
कि इसका अधिकार है, इसका हक है कि वो आगे हमसे कहेगा भैया आप अपने ज़माने में बड़ी अलग किस्म की फिल्में बनाते थे, ज़रा हमारा हाथ थामो, हमको भी दो एक कदम आगे लेके जाओ। तो हम आ गए, इसलिए खड़े हैं आपके पास, बहुत बहुत बोले जाना है। क्लेम क्या हुआ? स्ट्रेस बिजनेस, इट्स हाई स्ट्रेस बिजनेस, दैट्स व्हाई नॉट मेनी कैन डू इट, दैट्स व्हाई यू हैव पीपल प्रोन टू सब्सटेंस अब्यूज, मूड स्विंग्स, यू हैव a tendency to gravitate towards depression because you are dependent continuously. अरे ट्रेलर दिखा के डर लगा रहता है कि आप लोगों की ताली बजेगी कि नहीं बजेगी। अरे इसके लिए बड़ा करेजा चाहिए यहाँ पर। आप जानते हैं दुनिया में स्पेक्टेटर्स क्यों हैं? क्योंकि परफॉर्म करने के लिए बड़ी हिम्मत चाहिए, वहाँ से निकल के आके खड़ा रहना और पूछना भैया हमने बनाया कैसा लगा, और फिर भिखारी की तरह खड़े हो जाना, कटोरा लेके थोड़ा बाबा थोड़ी तारीफ करते अपने आप से नफरत हो जाती है। और कितना ही बड़ा फिल्म मेकर हो, फ्राइडे जब होता है और 12 बजे का शो लगता है तो हमाम में सब नंगे, तो फिर जिस तरह पॉलिटिशियंस की हालत होती है ना इलेक्शन के बाद में कि क्या होगा, उसी तरह फिल्म मेकर्स की हालत होती है। तो ये इससे कोई बचा नहीं, और यही तो इसकी खास ये खास बात है इस एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की, एंड दैट इज द वे इट हैज बीन एंड दैट इज द वे टू रिमेन। और इसलिए बहुत कम लोग हैं जो इससे जुड़ के निभा पाते हैं, बहुत सारे थक के भाग जाते हैं। किस तरह का अनुभव रहा भट्ट साहब के साथ काम करते? Well, I couldn't ask for more because he's the maestro of the field. So, working for the first time with him. मैं जब इसको देखा मुझे बड़ा प्यार आया उसको, तो गले लगाने में एक्टिंग करनी कितनी पड़ी। इसका शॉट ये था कि मैं इसको देख के उसको गले लगाता हूँ, तो मैंने कहा इतना प्यार आ गया, तो मैंने कहा शॉट तुम ले लो बस। तो इसको देख कर अपने आप, अभी आप इसको देखिए जरा, इसमें भी इसको देख के प्यार आ जाता बिल्कुल। तो ये एक्टिंग वैक्टिंग करनी नहीं पड़ी इसने, ये कास्टिंग करके ही। इसने बड़े डायरेक्टर्स कहते थे कि 90% ऑफ द जॉब इज डन बिफोर द कैमरा रोल्स, आप कास्टिंग सही कर लीजिए, बाकी लोग जो हैं वो कैरेक्टर जो लिखा होता है उसमें यकीन करना शुरू कर देते हैं। बट सर अगेन ओवर यर टू योर लेफ्ट, आपने इस फिल्म में डेब्यू एक्टिंग की है, एक्टिंग के डेब्यू किया हुआ है, तो व्हाट मेड यू सो लॉन्ग फॉर यू नो मेकिंग इन डेब्यू? नहीं, मैंने कोई डेब्यू अभी नहीं किया, ये पता नहीं, दे आर क्लेमिंग दैट इट्स अ डेब्यू। आई हैव बीन अ पार्ट ऑफ सम फिल्म्स हियर एंड देयर, बट आई हैव नेवर बीन एन एक्टर। बट यस, इफ यू इन अ मेजर वे, इफ ही हैज कास्ट अ सेगमेंट विद मी, इट इज दिस। बट हाउ इट हैज बीन, एज आई सेड, हम सुबह चले जाते थे, इनको हमने सिर्फ एक ही बात कही थी, भाई हमसे लाइन्स याद नहीं होती, हम ओरल एग्जाम में स्कूल में फेल होते थे, तो हमको सेट पे ले जा के अगर नहीं आदत नहीं है तो छोटे लाइंस देना हमको, और बहुत उस कॉम्प्लिकेटेड काम मत देना हमको। इसने बहुत ही सरल कर दिया काम हमारा, एंड ही हैंडल्ड मी लाइक अ मदर हैंडल्स अ चाइल्ड, एंड ही मेड द एंटायर एक्सपीरियंस वेरी प्लेजेंट। तारिक आपसे जानना चाहूँगी कि जब जब ऑन भी विवाद भी होते हैं तो उस पर कुछ किस तरह से आपने तैयारी की उसको लेके? मेरा विवाद से मतलब वो नहीं है कि मेरी फिल्म कोई विवाद करे या उसकी कोई तैयारी है। मुझे लगता है अगर आपकी फिल्म अच्छी है तो वो अच्छी है, उसमें विवाद की कोई ज़रूरत नहीं। Can I have crew on the stage, please? Happy beyond bounds. I hope the audience will also like the trailer as much as we did, and I hope that film receives the reception that it should. I believe it's really a unique concept and unique topic, so I hope that people will go out and watch it. I think I'm very excited because as Batsa was explaining कि जब भी किसी की पिक्चर आती है एज अ न्यू कमर, आई यहाँ पे थोड़ा बहुत जो भी अपने काम किया है तो वो थोड़ा डर रहता है अंदर, सो आई थिंक इट्स लाइक अ वेरी नर्वस एंड एक्साइटमेंट फीलिंग फॉर मी, एंड इट्स अ वेरी रेलिवेंट टॉपिक या सो आई थिंक आई एम श्योर व्हेन आप जब सब लोग सब पिक्चर देखोगे यू विल रियली कनेक्ट विद द फिल्म। मेरे कैरेक्टर का नाम प्रिंस है, हु इज़ अ स्ट्रगलिंग म्यूजिशियन जो बॉम्बे आया है इन सर्च ऑफ वर्क, एंड ही इज़ ट्राइंग टू फाइंड एज मच एज वर्क एज ही कैन, एंड ही देन
ends up meeting a landlord called Zulfikar, which is portrayed by Mr. Mahesh Bhatt, and that's how the story follows. Well, I'm playing a Kashmir Muslim girl. My character name is Zora. So I'm basically based in Kashmir, and then I'm from Kashmir to Mumbai aati hun, because jaise Kashmir ke halaat hai, just to explore Mumbai over there. And then wahan se jo ekdam story turn hoti hai, kuch checking hoti hai, I think for that you have to watch it. लोग बहुत ज़्यादा स्टोरी को कनेक्ट कर रहे हैं लाइफ में माइक्रो, जो कि मतलब लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी और बहुत बड़ी फिल्म थी, तो उस कॉम्प्लीमेंट को आप लोग कैसे देंगे? Well, I think that Mr. Tariq Khan has taken a fresh take on the topic. Yes, it's relevant and it's connected, but he has a unique taste and a unique take on the topic, which I feel is more dark and a bit more, well, I think, realistic than I would say. So I think that it's different in that aspect. Yeah, I think I agree with Abhi to what he's saying, because it's completely very unique. When you make a product, when a director makes a movie, it has its unique style. So you can't compare two genres together, because it's way different. It's a very relevant subject. It's really based on real life. When you will watch the film, आप जो सभी लोग जो हैं, जो normal you know middle class हो या upper class हो, you will connect to day to day life. So the story is I think way way very different. So अभी जैसा ही आपके साथ साथ सर ने भी debut किया है, बड़े मुकाबले की बात है. Well, first thing जो उनका first में मेरे सबसे teaching था वो था कि be relaxed and don't freak out. मेरे पास ज़्यादा experience नहीं था, तो the first day I turned up, I was speaking loud, I didn't know what to do, but he said relax, feel this is your home, this is your setting, and then just go with it. And for me, basically मेरे से कोई scenes नहीं है, आपने देखा भी होगा trailer के अंदर, so I'm not sharing any kind of one frame also with him, but I know him since 2 years already, so he's always told me don't have a fake smile. एक mask होता है जब हम बाहर घूमते जाते हैं ना, तो वो fake मत रो, just be yourself. आप एक अपने अंदर positive रखो ना. I think the energy that he holds is drastically so terrifying that one really can't you know stay without adapting his own positive ideas and you know getting completely transformed into whatever he's teaching you. So I think he's very lively and he's very positive, and he always says, अरे यार chill, relax करो, you know, just be yourself. And if you don't be yourself, and he said the door is there, please walk out. This is what he tells you. So I think I have learned that. So अभी आपकी लाइफ का कोई लड़ाक हिस्सा जो मुंबई आने के बाद ऐसा कुछ आपके साथ कोई इंसिडेंट हुआ हो जो आप बताना चाहेंगे? आने के पहले एक्चुअली था ड्यूरिंग प्रिपरेशन ऑफ एग्जाम्स. अपना एकेडमिक लाइफ मैं इस थोड़े से फेज में था जब आई वाज बैटलिंग सम मेंटल प्रेशर एंड इमोशनल प्रेशर फ्रॉम फ्रेंड्स, फ्रॉम फैमिली, पीयर प्रेशर. तो दैट वाज अ रिलेवेंट मोमेंट फॉर मी व्हिच इज शेयर्ड बाय द कैरेक्टर. For me, I don't really remember, but I would just say when I was in school, like I was in a boarding school, so my mom used to be on the ship, like cruise pe wo kaam karte the us waqt. So then I used to be very far away from my family because main aur mera bhai boarding school mein padte the. So I used to be really depressed and miss my family that time. But yeah, I was very fortunate that my grandmother was there, she used to come and meet me. So ek bachpan ka jo ek bachpan ka phase hota, it was that. But I would just say I think you have to win over it, you know, you have to be very positive in life, because if you're positive, your dreams really come true, and it did for me. So तारीख सर के डायरेक्शन में मूवी बन रही है, तो क्या कुछ उससे बॉन्डिंग रही आपकी, और क्या कुछ उनकी क्या खासियत आपको लगी एक डायरेक्शन में? उनसे रिलेशनशिप आई वुड से कि ही इज़ लाइक नाउ फादर टू मी, एंड ही रियली टुक केयर ऑफ मी बीइंग अ फ्रेशर. ही इंश्योर्ड दैट आई वाज कंफर्टेड एंड आई डिड नॉट फेस एनी सीरियस इश्यूज. एंड रही उनकी स्टाइल की बात, आई एडमायर हिज वर्क. द फर्स्ट डे आई सॉ द फर्स्ट एनी क्लिप और हिज प्रीवियस वर्क, हिज स्टाइल ऑफ वर्क वाज समथिंग दैट आई एडमायर्ड, एंड इट वाज रियली ग्रिपिंग फॉर मी. Well, for me, I take him more as a family friend, and he's very positive because the atmosphere that he creates on the set when we're working with him, I think it's so ease and calm, because you get a very homely feeling. And I would really like to say that when a director himself, you know, write the dialogue, the script, the screenplay, I mean, he's already imagined all the shot in his mind, so the direction turns out to be extremely very good. And so basically, he has all the qualities of the captain of the ship needs to have, and he's extremely very stylish, because I really like the way he wears his bandana, his walk, he looks like a don to me, but he's a very kind heart man. I would say we said that, we've already said that, we've learned a lot of experience, I think we've already said that. Just be relaxed and don't freak out. Yeah. I would say ki in
दिस टाइम्स जब हम हर एक पे प्रेशर है, हर एक पे एक हार्डशिप का टाइम है, आई वुड से जस्ट गो आउट एंड वॉच द मूवी. इट विल इंस्पायर यू, वी होप इट इंस्पायर्स यू, एंड इवन इफ वी सक्सीड अ टाइनी बिट इन कन्विंसिंग यू दैट डिप्रेशन एंड सुसाइड इज नॉट द वे टू टैकल योर प्रॉब्लम्स, वी विल बी हैप्पी एंड वी थिंक वी डिड अवर जॉब. Always lead to beautiful destination. So just keep dreaming, be positive. You have your family, you have friends. Please go and talk to them when you are mentally ill or you're in depression or whatever problems you have. Just don't give up in life, because great things take really a lot of time, but it will happen for sure. So just be positive. सुसाइड डे है, प्रिवेंशन सुसाइड डे, तो हमने स्पेशली ये डे चुना था ट्रेलर रिलीज करने के लिए. ये फिल्म बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिसको छू के निकलती है. ये सुसाइड पे सिर्फ नहीं है फिल्म, ये आज के जो हालात हैं, मॉब लिंचिंग है, रिलीजन का मैटर है, लोग बच्चे अपने पेरेंट्स से अलग हो रहे हैं, उस पर है. बट वो सारे मुद्दे को इकट्ठे करते हुए ये कंप्लीट फिल्म है, जिसमें ये बताती है कि जब आखिर के आदमी के पास कोई मौका नहीं बचता है तो वो किस तरफ जाता है. तो हमने ये बताने की कोशिश की इस फिल्म के थ्रू कि शायद, मुझे लगता है कोई ये फिल्म अगर एक बार देखेगा तो कभी ज़िंदगी में सुसाइड नहीं सोचेगा. मेरी अपनी ये उम्मीद है, ये सोच के ही फिल्म को बनाया है. सर आप क्या कहना चाहेंगे इस तरह की फिल्म को प्रोड्यूस करना, और साहब जिसमें अच्छे अच्छे कलाकार, क्या कुछ कहना चाहेंगे इसके बारे में? ये इनको मैंने बहुत समझा के फिल्म बनाई है, क्योंकि आज प्रोड्यूसर को इस तरीके की फिल्म के लिए एग्री करना बहुत मुश्किल है, जिसके अंदर आप कोई इशू बेस्ड सिनेमा बना रहे हैं. तो मैंने इनको बहुत समझाया है, बहुत ज़्यादा समझाया है. सर क्या कहना चाहेंगे? बोलिए आप, बोलिए. नहीं, इनका प्रोड्यूसर का वेरी फर्स्ट डे मेरे ऊपर ट्रस्ट था. मैंने सिर्फ एक लाइन सुनाई थी और इन्होंने कहा था कि तारिक मुझे ये फिल्म बनानी है. उसके बाद इन्होंने कभी कोई क्वेश्चन नहीं किया, इसी वजह से ये फिल्म बन पाई और यहाँ तक पहुँच पाई. जब बॉम्बे एक पूरे वर्ल्ड में बहुत फेमस जगह है, अगर इंडिया से आप बाहर कभी भी जाते हैं तो लोग बॉम्बे के नाम से इंडिया को पहचानते हैं, ये एक सच्चाई है. और हिंदुस्तान के अंदर भी बॉम्बे बहुत मारूफ है, लोग जानते हैं. तो मैंने बॉम्बे नाम इसलिए लिया कि लोग शायद कनेक्ट कर सकें और लोग इस चीज़ को समझें और थिएटर तक चले जाएँ, उसकी सिर्फ एक यही वजह है. बट ये नहीं, प्लीज़ सर, हाँ, मेरे साथ एक काम किया था एक लड़की ने, और उसने मेरे साथ 3 दिन शूट किया था, और मुझे 2 महीने बाद पता चला कि उसने सुसाइड कर लिया. तो एक बहुत बड़ा झटका था कि आप जिसको जान रहे हैं, आपके साथ काम किया है, डे नाइट शूट किया है, और वो अचानक गायब हो जाती है, किसी बीमारी की वजह से नहीं, खुद अपने आप को मार लेना, ये बहुत आसान नहीं है. लोग कहते हैं कि शायद ये कायरों का काम है, लेकिन मुझे नहीं लगता ये कायरों का काम है. ये बहुत पेनफुल वर्क, बहुत पेनफुल चीज़ है जो इंसान अपने आप को मार ले. एक छोटी सी चोट लग जाती है, बहुत तकलीफ होती है, अपने हाथों से अपने को पूरा मार लेना, ये बहुत बहुत टफ है. इसका मतलब वो कितने तकलीफ से गुजर रहा होगा, जो उसको जान लेने में जो तकलीफ हो रही है उसकी ज़िंदगी में उससे कहीं ज़्यादा कोई तकलीफ होगी, तब वो इस हद तक पहुँचा. तो फिल्म से ये दिखाने की कोशिश की है कि अगर आप उस तकलीफ से गुजर रहे, वो एक वक्त है, वो भी गुजर जाएगा. तो ये एक मैसेज है. भट्ट साहब ने कहा, तारिक खैर मैं एक्टर नहीं हूँ, और बहुत बुरा, अगर मैं एक्ट करूँगा तो बहुत बुरा करूँगा, इसके ज़िम्मेदार तुम होगे. लेकिन जब मैंने उनको पूरा कैरेक्टर ब्रीफ किया तो उन्होंने कहा, यार ये कैरेक्टर तो सच में मेरा ही है, लेकिन अब ये मैं कैसा करता हूँ ये तुम पे डिपेंड है. और उन्होंने बहुत सपोर्ट किया, बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, और यहाँ तक फिल्म पहुँची. उनके
साथ काम करने में मुझे एक चीज़ ये लगी इस फिल्म से जो मैंने सीखा, ज़िंदगी में कोई चीज़ नामुमकिन नहीं है। हम जो चीज़ देख रहे थे, सोच नहीं सकते, वो कर गए, तो लाइफ में कुछ मुश्किल नहीं है। ना कोई चीज़ ना बताते हुए भी उन्होंने लाइफ में बहुत कुछ बता दिया। मैं सिर्फ ये कहना हूँ कि नाउमीदी बहुत बुरी चीज़ है, आप उम्मीद रखिए, हर एक चीज़ होती है। अगर मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ तो मेरे दोस्त इस फिल्म के जो एक्टर हैं, मेरे जानने वाले हैं, जो मुझे सुन रहे हैं या देखेंगे, उन सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ ज़िंदगी में निराश मत होइए। वो बहुत बड़ी चीज़ है जो आपको हर मुश्किलों से बाहर निकाल सकती है। देखिए वो मामला ये है कि अब आप अगर उसको पकड़ेंगे तो विवाद हो जाएगा, अब खुदा के नीचे का नुक्ता नीचे आ जाएगा तो जुदा हो जाएगा, तो आप जुदा पे पकड़ लीजिए तो बात अलग है, उसके लिए कुछ नहीं कर सकता। मॉब लिंचिंग पे नहीं है, मैंने कहा जो आज के हालात है उसको छूती भी निकल गई है, बताती भी निकल गई है, मतलब स्पेसिफिक उस पे नहीं है। बच्ची कह रही थी खाना मैं नहीं खाऊंगा, क्या हुई है? ये सच है, अगर मेरे किसी खाने से किसी को तकलीफ होती है तो वो खाना मेरे लिए हराम है, ये सच है। अगर ये हम सब समझ लें तो बहुत बड़ी मुश्किल हल हो सकती है।